And it looks very dangerous also. You know, the first time I looked at it, I was like, what the hell is this? Hey guys, it's Shalini. Welcome back to my channel. I hope you guys are doing well. Now today's video is gonna be a collective huge Amazon haul aur iska ho sakta hai part 2 bhi bane. In today's video, there is no makeup product. So if you're here for makeup items, come back again on this channel next week because I'll be posting my Nykaa haul and I bought some new lipsticks, guys. So yeah, without further ado, let's begin with today's video. First up, I have cotton pads by the brand Miniso. I have been using cotton pads by Miniso for quite a while now. It's been over a year. I really like the quality of their cotton pads. And nowadays, I've been very, very particular with the kind of cotton pad material also which I'm using for my face. Okay, so this is cotton pad 3PL detachable 100% viscous material, this one, and the price of this is 150 rupees. You'll be getting 150 sheets in this, so ek sheet 1 rupee ka hai. Expensive this is. Okay, I've just realized that. So viscous is a biodegradable material and this is a 3-layer cotton pad. The quality of this is pretty amazing. I like to use cotton pad to remove my waterproof mascaras and my kajals a lot. I've been using like cleansing balm, which I will move on to later in today's video. And another one which I got is their charcoal cotton pad, and the price of this is 190 rupees. You'll be getting 240 pieces in this. And this is what the cotton pad looks like. It's very soft to touch and it's very gentle on the skin. You can use this with your makeup remover or makeup removing balm, whatever you like to use to remove your makeup. And cotton pad kaafi kaam aa jata hai day to day life mein. And I really don't know how to like use scissors because can you see kitni gandi tarike se maine isko cut kiya hai. Next up, I have makeup removing product. So this is Herb Day Cleansing Cream Green Tea for all skin type. This is by the brand The Face Shop. I bought this about 3 months ago. I was looking for cleansing balm for quite a while and I was eager to try it. Kabhi maine try nahi kiya tha. This is my first ever cleansing balm and I was looking for the brand Earth Rhythm. If you haven't heard this brand, Shreya Jain really likes this brand. She raves about this brand a lot. तो क्या हुआ, 3 महीने पहले वो मेरे डोर स्टेप पर डिलीवर नहीं कर रहे थे उनके प्रोडक्ट्स बिकॉज ऑफ द लॉकडाउन ऑब्वियस रीजन. सो आई ऑप्टेड फॉर दिस वन इंस्टेड एंड दिस इज अगेन अ रियली गुड क्वालिटी क्लिंजिंग बाम. सो दिस इज व्हाट इट लुक्स लाइक. आई हैव यूज लाइक 50% ऑफ दिस ऑलरेडी. दिस हेल्प्स इन मेल्टिंग अवे द मेकअप. बहुत अच्छे से मेल्ट कर देता है. इट लीव्स योर स्किन फील वेरी सॉफ्ट एंड स्मूद. You have to use some sort of like cloth to remove this balm and after that you have to cleanse your face again, okay, using a good face wash to remove the residue of this cleansing balm. This doesn't really remove waterproof mascaras. वो जो थीट वाले होते हैं ना वो नहीं निकाल पाता है. और अगर निकालता है तो उसके लिए आपको बहुत रगड़ना पड़ता है अपनी आँखों को. एंड आई डोंट वॉन्ट प्री मैच्योर रिंकल्स, सो आई डोंट डू दैट. सो फॉर दैट पर्पज आई बॉट माइसलर वाटर इंस्टेड. सो दिस इज गार्नियर स्किन नेचुरल माइसलर ऑयल इन्फ्यूज क्लिंजिंग वाटर फॉर ऑल स्किन टाइप. रिमूव्स वाटर प्रूफ मेकअप प्लस क्लिंजेस प्लस नरिशेस. नो रिंस ऑफ, ऐसा मत करना ठीक है. इसमें लिखा है नो रिंस ऑफ बट ऑलवेज वॉश योर फेस आफ्टर यूजिंग माइसलर वाटर ऑल्सो. सो आफ्टर लाइक शेकिंग दिस प्रोडक्ट आई लाइक टू यूज दिस ऑन अ कॉटन पैड एंड देन अप्लाई दैट ऑन माई आईज. वेट फॉर 10 seconds एंड दिस जस्ट मेल्ट्स अवे द आई मेकअप, स्पेशली वाटर प्रूफ मस्कारास. द प्राइस ऑफ दिस इज 399 rupees. आई गॉट दिस फॉर लाइक 25% ऑफ. अमेजोन पे हमेशा ऑफर आता रहता है फॉर गार्नियर माइसलर वाटर एंड द प्राइस ऑफ दिस इज 390 rupees, दिस क्लिंजिंग बाम. एंड आई गॉट दिस फॉर 15% ऑफ अमेजोन पे. Next up, I have some manicure item. I know they are not essential or probably I don't need them in my life, but I still bought them. So this is a cuticle cutter by the brand Miniso and the price of this is 230 rupees. This is what the cuticle cutter looks like. I know it looks very, very overwhelming ki pata nahi kya hai ye, and it looks very dangerous also. You know, the first time I looked at it, I was like, what the hell is this? But there is a proper way to use cuticle cutter also. Maine apni cuticles khud kaate hain ghar pe using nail cutter, so I know how to, you know, cut cuticles. So I thought of investing on cuticle cutter. The price of this is 230 rupees. It's pretty expensive, but I think they were having like 10% off or something like that. And मुझे अच्छा quality ही चाहिए था कि एक बार खरीदो और बार बार ना खरीदना पड़े मुझे, है ना. स्पेशली फॉर आइटम्स लाइक दिस. सो बिफोर कटिंग योर क्यूटिकल्स यू नीड टू पुश योर क्यूटिकल्स बैकवर्ड्स. फॉर दैट आई बॉट दिस प्रोडक्ट. सो दिस इज काला नेल केयर स्टिक. यू गेट 4 वुडन स्टिक. अगेन दे लुक लाइक सम सॉर्ट ऑफ ऑपरेशनल टूल, बट ऐसा कुछ नहीं है वो. यू गेट 4 पीसेस फॉर द प्राइस ऑफ 99 rupees. आई गॉट देम फॉर 80 rupees. दे वर ऑन ऑफर. सो द वुडन स्टिक लुक समथिंग लाइक दिस. एक साइड पे उन्होंने एंगुलर शेप दिया है और दूसरे साइड पे इट्स
pointy. Okay, so with the help of the angular shape, you need to push your cuticle backwards. Okay, धीरे धीरे हल्के हल्के हाथों से, and then you can use the cuticle cutter to cut your cuticles. Again, if you're not a professional and if you don't know how to cut your own cuticles, don't do this, you can harm yourself. Okay, next item is a buffer. This is by the brand Color Bar, and the price of this is 175 bucks. I paid 150 bucks for this one, and you get four different side in this. Sorry about that plastic noise. And you get four different side in this buffer. And her side ka ek purpose hai. Abhi tak to maine ye sharp one side use kiya hai. I use this to file my nails after cutting my nails to give them a shape. And I prefer square shape over any other shape. Mujhe lagta ki meri nails pe kafi suit karta hai. And I'm still figuring out how to use other sides. Agar aapko pata hai, then let me know in the comment section below. And honestly speaking, I have nail filers which I use to like sharpen my nails and give them a shape. So, कभी यार मुझे लगता है कि मैंने क्यों खरीदा इसको, यू नो, एक महीना हो चुका है मुझे इसे खरीदे हुए. सो या लेट मी नो इफ यू हैव यूज दिस इन द कॉमेंट सेक्शन बिलो दैट वट ऑल आई कैन डू विद दिस बफर. ओके, नेक्स्ट आई हैव सम स्टील स्ट्रॉज एंड दे ऑल आर फ्रॉम अ रैंडम ब्रांड एंड यू आर गेटिंग सिक्स स्ट्रॉज इन हियर. तीन स्ट्रेट वाले हैं, तीन एंगुलर वाले हैं, एंड यू आर ऑल्सो गेटिंग क्लिंजर टू क्लिंज योर स्ट्रॉ. लेट मी शो यू हाउ टू डू दैट. स्ट्रॉ लो, क्लिंजर लो, उसको ऐसे घुसाओ, ठीक है, ऐसे गोल गोल घुमाओ, एंड साफ हो गया आपका स्ट्रॉ. सो मैनी फ्यू गाइस ऑलरेडी नो दैट आई लव टू ड्रिंक एसीवी वाटर एवरी सिंगल मॉर्निंग, एंड मैं उसे बिना स्ट्रॉ के पी रही थी. एंड यू गाइस वर शोइंग कंसर्न कि शाइनी ऐसा मत करो, इट कैन हार्म योर टीथ. सो आई इन्वेस्टेड ऑन मेटल स्ट्रॉ टू ड्रिंक माई एसीवी वाटर, एंड नाउ आई बी मेकिंग यूज ऑफ दिस. नेक्स्ट आई हैव फेशियल रेजर्स, एंड दिस इज द ओनली रेजर विच आई बीन यूजिंग फॉर द पास्ट 6 months. आई हैव फॉलन इन लव विद द क्वालिटी ऑफ दिस रेजर. दे आर प्रीटी हाई क्वालिटी रेजर एज कम्पेयर टू टिंकल रेजर विच इज लाइक अ अफोर्डेबल रेजर. आई हैव ऑल्सो ट्राइड दैट, बट एज कम्पेयर टू दोज रेजर्स दिस इज राइट हियर. ठीक है, सो दिस इज बाय द ब्रांड लेट्स शेव, एंड यू गेट थ्री रेजर्स फॉर 399 rupees. दैट्स द एक्चुअल प्राइस. आई बॉट देम ऑन डिस्काउंटेड प्राइस, एंड दिस इज व्हाट द रेजर लुक्स लाइक. जब आप इसको पकड़ते भी हो ना, तो आपको क्वालिटी फील होती है कि बहुत अच्छा क्वालिटी है इसका. एंड यू ऑल्सो गेट अ प्रोटेक्टिंग कैप इन इट, एंड देन दिस इज द रेजर. दिस हैज एग्जैक्ट पैटर्न टू इट, एंड मैं हमेशा कहती हूँ जब भी आप रेजर खरीदते हो ना, उसमें पैटर्न देखो कि कैसा पैटर्न है. अगर जिगजैक्ट पैटर्न है तो ही लेना, क्योंकि तब आपको वो रेजर अच्छा शेव देगा. यू गाइस नो दैट आई गेट फेशियल हेयर, सो आई लाइक टू शेव माई फेशियल हेयर यूजिंग रेजर्स, एंड आई डू हैव अ प्रॉपर शेविंग रूटीन. इफ यू वॉन्ट टू नो, क्लिक द आई बटन एंड गो वॉच इट गाइज. ओके, नेक्स्ट आई हैव दिस प्रिटी इंटरेस्टिंग आइटम, एंड आई एम प्रिटी श्योर दिस इज अ ड्यू फॉर सम वेल नोन प्रोडक्ट सिमिलर टू दिस वन. दिस इज न्यू फ्लॉलेस फेशियल हेयर रिमूवर. रिमूव्स हेयर इंस्टेंटली एंड पेनलेस, परफेक्ट फॉर फेशियल हेयर. बाप रे बाप, बहुत सारी क्लेम है इनके. बिल्ड इन लाइट है इसमें, लेट यू सी इवन द फाइनेस्ट हेयर. उसके बाद जेंटल ऑन ऑल स्किन टाइप. ओके, लेट जस्ट सी वॉट दिस प्रोडक्ट इज एक्चुअली. सो यू आर गेटिंग फोर थिंग्स इन साइड दिस. देर इज अ इंस्ट्रक्शनल मैनुअल, एंड देर आर लाइक 8 वार्निंग्स इन दिस इंस्ट्रक्शनल मैनुअल. सो आई बी गोइंग थ्रू दिस वार्निंग सून. एंड देन देर इज द एक्चुअल टूल. देर इज अ चार्जर फॉर दिस, एंड देर इज अ ब्रश टू क्लिंस द टूल. सो मैंने इतना कुछ बता दिया, पर बताया नहीं कि ये टूल करता क्या है. सो दिस इज लाइक अ फेशियल हेयर रिमूवर टूल, मोर लाइक अ रेजर का बड़ा विकसित रूप, प्लस ट्रिमर का छोटा भाई आप लोग कह सकते हो, ऐसा कुछ है ये. ठीक है, सो वंस यू ओपन दिस, दिस इज व्हाट इट लुक्स लाइक, एंड दे हैव गिवन अ यूएसबी केबल टू चार्ज दिस फ्रॉम हियर. एंड वंस यू चार्ज दिस, यू नीड टू लाइक स्विच इट ऑन ऐसे, एंड दिस विल मेक दिस साउंड, एंड देन यू कैन यूज दिस ऑन योर फेस. आई विल लेट यू नो व्हाट आई फील अबाउट दिस आफ्टर लाइक टेस्टिंग एंड ट्राइंग दिस. दिस वॉज प्रीटी अफोर्डेबल, 799 का खरीदा था. ओके, नेक्स्ट आई हैव सम आईज एंड आईब्रो स्टफ. सो दिस इज मिस क्लेयर आई लैशेस, एंड दिस इज इन द नंबर 17. गाइज, आई डोंट रियली लाइक दिस, बट आई बॉट इट, सो आई एम गोना मेक यूज ऑफ दिस. द क्वालिटी ऑफ दिस आई लैशेस, दे फील वेरी सिंथेटिक टू टच, और आँखों पर इतना हैवी तो नहीं लगता, बट आँखों को बहुत ज़्यादा लेंथनिंग प्रोवाइड करता है. सो दीज आर लाइक लेंथनिंग आई लैशेस, एंड आई नीड आई लैशेस विच इज़ गोना प्रोवाइड मी लॉट ऑफ वॉल्यूम, और थोड़े छोटे साइज में भी होने चाहिए. अदरवाइज माई आईलिड वॉन्ट शो अप ऑन वीडियोज ऑल्सो फॉर मेकअप लुक्स ऑल्सो, यू नो. दे आर नॉट दैट बैड बट दे आर नॉट दैट गुड. आई बॉट दिस जस्ट फॉर द प्राइस सेक. मुझे लगा कि 160 में वो भी मिस लेके आई लैशेज, बट इतने अच्छे नहीं निकले ये. सो येस, आई विल हैव टू लाइक इन्वेस्ट मोर मनी ऑन बाइंग लाइक गुड क्वालिटी आई लैशेज. आई नो दैट आई विल डू दैट. ठीक है, नेक्स्ट आई हैव अ आई लैश एप्लीकेटर, एंड ओ माई गॉड, दिस इज अ गेम चेंजर फॉर श्योर गाइज. एंड दिस इज बाय द ब्रांड मिनीसो, एंड इट हैज़ मेड माई लाइफ सो ईजी. पहले मुझे ना 20 से 30 मिनट लग जाता था सिर्फ फॉल्स आई लैशेज को एडजस्ट करने में,
बट जब से ये मेरी ज़िंदगी में आया है इट हैज़ सेव्ड अ लॉट ऑफ टाइम फॉर मी एंड इट्स अ प्रिटी गुड क्वालिटी आई लैश एप्लीकेटर आई मस्ट से एंड दिस इज़ गोना लास्ट मी फॉर एवर जब तक मैं इसे घुमाने देती एंड आई होप मैं तुझे घुमाना दूँ. ओके नेक्स्ट आई हैव दिस आईब्रो स्पूली एंड दिस इज बाय द ब्रांड एलोर एंड दिस इज अ प्रिटी गुड क्वालिटी आईब्रो स्पूली एंड द प्राइस ऑफ दिस इज 80 rupees. आई पेड द एक्चुअल प्राइस एंड मैंने बहुत रिसर्च करने के बाद इसे ढूंढा और खरीदा. मैं थोड़ा अफोर्डेबल भी चाहती थी और गुड क्वालिटी भी चाहती थी. नाउ यू गाइस मस्ट बी वंडरिंग कि शायद तुमने आई ब्रशेस पे क्यों नहीं इन्वेस्ट किया और ये स्पूली क्यों खरीद के बैठी हो तुम. बिकॉज आई वॉन्ट टू ट्राई सोप आईब्रो ट्रेंड. अगर आपको इस ट्रेंड के बारे में नहीं पता है गो रिसर्च अबाउट इट. इट्स लाइक अ मेकअप ट्रेंड फॉर योर आईब्रोज यूजिंग लाइक ट्रांसलूसेंट सोप टू सेट योर आईब्रोज इन प्लेस एंड गिव योर आईब्रोज सम शेप. एंड आई हैव सीन लाइक अमेजिंग ट्रांसफॉर्मेशन यूजिंग सोप आईब्रो रूटीन एंड आई वॉन्ट टू ट्राई दैट फॉर माई आईब्रोज ऑल्सो. ओके नेक्स्ट आई हैव दिस हीट प्रोटेक्टिंग स्प्रे एंड दिस इज बाई ब्रांड ट्रेसेमे यूज्ड बाई प्रोफेशनल्स. हीट प्रोटेक्शन अप टू 230 degrees Celsius. केयर एंड प्रोटेक्ट यूवी फिल्टर. हीट डिफेंस स्टाइलिंग स्प्रे फॉर योर हेयर. यू नीड टू अप्लाई दिस बिफोर यू यूज़ एनी हीटिंग टूल्स ऑन योर हेयर. एंड आजकल ना हीट प्रोटेक्टिंग स्प्रे काफ़ी महंगे हो चुके हैं मार्केट में. द प्राइस ऑफ दिस इज 695 rupees एंड यू आर गेटिंग 60 ml. मैं तो 30% ऑफ में खरीदा था अमेजोन से पर फिर भी मुझे लगता है कि जो हीट प्रोटेक्टिंग स्प्रे होते हैं ना वो कितने महंगे होते हैं है ना. बट आई रियली लाइक द क्वालिटी ऑफ दिस वन. 4 से 5 पम्प मेरे पूरे बालों के लिए काफ़ी. इट डजन वे डाउन माई हेयर और इट डजन मेक माई हेयर लाइक ग्रीसी आफ्टर यूजिंग द हीटिंग टूल्स यू नो. सो आई बीन रियली लविंग दिस. आई हाईली रिकमेंड दिस वन यू नो दिस हीट प्रोटेक्टिंग स्प्रे टू यू ऑल. ओके नेक्स्ट अप आई गॉट दिस क्लोदिंग रैक फ्रॉम अमेजोन. दिस इज बाय द ब्रांड फर्न एस्पायर. कोट जैकेट हैट हैंगर मोबाइल मल्टी फंक्शनल स्टैंड ऑर्गेनाइजर. बापरी सब कुछ डाल दिया उन्होंने इसके टाइटल पे इसके नाम पे. सो द प्राइस ऑफ दिस clothing rack is 998 rupees. So after arranging the entire clothing rack, which took me like forever, around like 1 hour, I've decided to return this because I don't like the build quality of it. It's very flimsy, it's not that stable. So this part is made up of metal and these attachers or joints are made up of plastic and it's a pretty bad quality plastic. And these steels quality are also pretty low. बहुत लाइट वेट है ये and that's why I have decided to like return them. I've hanged some clothes for you all but yeah, not for me. And the last thing in this haul video are this lights that you can see behind me. So this is by the brand Extension. I cannot really pronounce the name of the brand. So this is their 3.5 meter 16 LED globe ratan balls string light. इतना बड़ा नाम क्यों नहीं देते. बेसिकली दिस इज़ अ होम डेकोर लाइट गाइज एंड आई हैव फॉलन इन लव विद द क्वालिटी ऑफ दिस लाइट्स एंड दे ब्रिंग बैक लॉट ऑफ डेफिनेशन आई फील लाइक टू माई बैकग्राउंड. और ये पिक्चर्स के पीछे भी काफ़ी अच्छे लगते हैं जब ये थोड़े ब्लर्ड आउट हो जाते हैं. सो दीज आर ऑल द पिक्चर्स विच आई हैव पोस्टेड ऑन इंस्टाग्राम. सो येस आई एम गोना परचेज अनदर वन ऑफ दीज लाइट फॉर द अदर पार्ट ऑफ माई रूम. आई रियली लाइक द क्वालिटी एज आई सेड. सो दिस वॉज द हॉल फॉर टुडे गाइज. आई नो दिस वॉज अ प्रिटी लॉन्ग वीडियो. आई रियली होप यू एंजॉयड वॉचिंग दिस हॉल वीडियो विथ मी. नाउ इफ यू रियली लाइक माई कॉन्टेंट प्लीज टेक अ मोमेंट एंड सब्सक्राइब टू दिस चैनल इफ यू हैवंट ऑलरेडी. आई एम ट्राइंग टू बिल्ड दिस फैमिली. आई एम ट्राइंग टू हिट 2 lakh सब्सक्राइबर्स सून ऑन दिस चैनल. सो प्लीज सपोर्ट मी. इट रियली रियली मीन्स अ लॉट टू मी. Don't forget to comment on this video. I love to read your comments. Like this video, share this video with your friends and family. सबके साथ. अब मैं जाती हूँ थोड़ा सा पानी पी लेती हूँ क्योंकि मुझे प्यास लग रहा है. So yeah, keep on washing your hands and keep on watching my content. I'll see you next time with brand new content. Bye.